आज तो ये कौन कहाँ सोएगा बोलिए ना, बहुत रात भी मतलब क्यों? नाक बहुत खराब बसता। लास्ट टाइम हम यहाँ आए थे तो मेरा बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस था। ऑल थैंक्स टू, अरे भाई हम नहीं आए थे लास्ट टाइम। ऑल थैंक्स टू अंकित कुमार। उसका प्रिविलेज है वो नहीं प्लस नाक, थैंक यू आई ऑलवेज प्रेफर दिस प्लस काइंड ऑफ नाक जो प्रिविलेज। बसता है। तो हम बता रहे थे अंकित कुमार का नाक कैसे बसता है। कोई गुड़गांव में रहा है? नहीं हम लोग गरीब आदमी है भाई, इतना अमीर जगह नहीं रहते हैं। गुड़गांव तो गुड़गांव में क्या है, एक मेन एनएच है और एनएच को कनेक्ट करते हुए छोटा छोटा गली वाला एकदम वो रोड है। तो गाड़ी लेके तुम लोग अगर चलोगे अपने घर से तो तुम जब तक एनएच नहीं हिट करोगे तब तक स्पीड नहीं पकड़ेगा। तो जब तक गली वली में हो तो गाड़ी धीरे चल रहा है, उसका जैसे ही एनएच में है तो गाड़ी फुल स्पीड। तो अंकित कुमार का नाक जो है एग्जैक्टली सेम रिदम में चलता है। जब वो सोएगा 5-10 मिनट गाड़ी 10 किलोमीटर ऐसे रोड गजब एनालिसिस था। खराटे रुक के नहीं चलता है गाड़ी की, रुका चला तो खराटा मारा अंकित कुमार सोया, फिर 2 मिनट रुक गया, फिर खराटा चला 2 मिनट रुक गया, ये आधा घंटा होगा। उसका गाड़ी जैसे ही हाईवे टच किया उसके बाद तुम सो, तुम्हारे पास अपॉर्चुनिटी कहाँ है पता है? स्टार्ट हो रहा है उसमें, अगर यू कैन स्लीप देन यू आर फाइन। अगर नहीं पाए गाड़ी हाईवे टच किया तब एक्सीडेंट मांगता है, ठोकना पड़ेगा, गाड़ी को ठोकना पड़ेगा। ठोको मारो लात मारो कुछ करो, तुम्हारे पास तो 2 मिनट का विंडो है। तुम जो एग्जाम्पल 120 सेकंड गजब ये, मगर ये गजब था मगर भाई गजब। सही बता रहा। अच्छा तो याद है आपको हम लोग हंसते हंसते पागल हो गए थे उस दिन रात में सो रहे हैं। पहले तो ऐसे हो रहा है 2-2 मिनट का विंडो मिल रहा, हम लोग बोल रहे हैं स्टेशन कहाँ था? स्टेशन स्वाति के साथ वो उनको प्राइवेट रूम मिला था, जैसे आज गौन को मिला है वैसे 2-2 मिनट का विंडो मिला, हमने खाने की कोशिश कर रहे हैं। तब तक कोई नहीं सो सकता, इसीलिए प्राइवेट रूम था। 1-2 तो नेबर भी आके जगा दिया था। कई बार तो नेबर सब भी आके बोलता है